हाय फ्रेंड, आज संडे स्पेशल हम बना रहे हैं 3 तरह का सैंडविच, जिसमें बनेगा चिकन सैंडविच, चिकन चीज़ सैंडविच और कोल्ड सैंडविच की रेसिपी। बहुत ही आसान और बहुत ही क्विक सी रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने 200 ग्राम चिकन को बॉईल कर लिए हैं थोड़ा सा नमक डाल के, और इसे हमने छोटे टुकड़े में काट लिया है। अब इसमें हमने 2 चम्मच पत्ता गोभी बारीक कटी हुई ऐड किए हैं, 2 चम्मच ही बारीक कटा हुआ गाजर, और इसमें हमने ऐड किए हैं 2 चम्मच हरी शिमला मिर्च, 1 चम्मच लाल शिमला मिर्च, 2 चम्मच खीरा जिसका बीज हमने निकाल के बारीक काट लिए हैं, 2 चम्मच प्याज और 2 चम्मच टमाटर का भी बीज हमने निकाल के काटे हैं, आधा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च और आधा चम्मच ही हमने कूटी हुई लाल मिर्च लिए हैं यानी चिली फ्लेक्स। और इसमें हम ऐड कर रहे हैं मायोनीज़, तो 3 से 4 चम्मच मायोनीज़ हम इसमें ऐड करेंगे। ये फ्रीज का मायोनीज़ है, फ्रीज में रखा हुआ था, इसके लिए थोड़ा सा ये गाढ़ा हो गया है। और इसमें हमने थोड़ा सा काला नमक भी ऐड किए हैं, ज़्यादा नमक ऐड नहीं करना क्योंकि मायोनीज़ में नमक होता है। और अच्छी तरह से मिक्स करके इसे हमने साइड में रखे। अब इधर हमने ब्रेड लिया है, मैं यहाँ पर वाइट ब्रेड ले रही हूँ, आप ब्राउन ब्रेड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे कोल्ड सैंडविच, जो अक्सर आप सिनेमा हॉल वगैरह में आप खाते होंगे। इसे चटनी के साथ डिप करके खाया जाता है। तो इसके अंदर में कोई चटनी वगैरह लगाया नहीं जाता है, बस इसी तरह से प्लास्टिक में वो रैप करके बेचते हैं। ये काफ़ी टेस्टी लगता है। तो ये देखिए कितना आसान है इसे बनाना, और यकीन मानिए जो आप बाहर में ये सैंडविच खाते हैं ना, उससे ज़्यादा टेस्टी आप घर में बना पाएंगे। अब हम बनाएंगे ग्रिल वाली सैंडविच। तो इसके लिए हमने ग्रीन चटनी लगाया है और एक साइड में हम टमाटो केचप लगा रहे हैं। ये सैंडविच भी काफ़ी डिलीशियस बनता है और ये तो सबका फेवरेट है। तो इसके ऊपर से भी ये हमने मिक्सचर डाल दिए हैं और इसमें हम एक चीज़ का स्लाइस रखेंगे इसके ऊपर से, और ये इससे हमें ढक देना है दूसरा साइड, और इसे हम कर लेंगे ग्रिल। तो इधर हमने मक्खन थोड़ा सा डाले थे कढ़ाई में और इसे हमें सेक लेना है अलट पलट करके। अगर आप चीज़ इसमें नहीं ऐड करेंगे तो ये चिकन मायो सैंडविच बन जाएगा। हमने चिकन डाल दिया है तो ये चिकन चीज़ सैंडविच बन गया है। आई होप आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर, बाय बाय।